एंड वेलकम टू माय चैनल सुपर स्पोर्ट 360। आज मैं आपको मारुति की कार में जो अलार्म फंक्शन होता है उसके बारे में बताऊंगा। जो कि यहाँ पे अलार्म फंक्शन है, मैं वो फोकस कर देता हूँ थोड़ा सा। ये फंक्शन, इसके अंदर एक फंक्शन होता है कि कल को कोई भी आपकी गाड़ी छेड़े तो आपकी जो गाड़ी है वो इसमें अलार्म स्टार्ट हो। और वो कंपनी तो डीएक्टिवेट करके देती है, पर आपने इसे एक्टिवेट कर सकते हैं, जो कि मैं आपको आज बताऊंगा। उसके लिए सबसे पहले आपने गाड़ी अनलॉक करके गेट खुला रखना है, ये वाला, और इग्निशन ऑन करना है पूरा। ये ऑन हुआ, फिर अपने को ऑफ कर देंगे। फिर अपने को इसको 4 टाइम प्रेस करना है और 5th टाइम लॉन्ग प्रेस करना है, जैसे कि अब मैं करता हूँ 1 2 3 4 5। फिर ये साउंड आएगा, जैसे अपने लॉक का बटन दबाएंगे, फिर छोड़ देंगे। इससे ये एक्टिवेट हो गया है। अब आपको दिखाता हूँ बाहर जाके। अगर अब मैं अब गाड़ी लॉक कर देता हूँ तो 10 से 15 सेकंड के बाद में ये एक्टिवेट हो जाएगा, जिससे साउंड करेगा ये। अभी देख लेते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, जैसे मैंने ये गेट खोलने की कोशिश करी तो इसमें अलार्म बजा। अगर कोई आपका टायर भी खोलने की सोचेगा तो फिर भी अपने को ये अलार्म बजेगा। इसे बंद करने के लिए अपने को अनलॉक वाला बटन दबाना होगा, जिससे ये साउंड बंद हो जाएगा। और ये कंपनी डीएक्टिवेट कर देती है इसको। अपने जहाँ ज़रूरत हो, जहाँ पे अपने बाहर खड़ी करते हैं गाड़ी, वहाँ पे इस फंक्शन को अपने को एक्टिवेट कर लेना है। जैसे अपने गाड़ी लॉक करेंगे, फिर अपने को 10 सेकंड बाद कोई आपको गाड़ी को ज़ोर से टक्कर भी मारेगा, कुछ भी करेगा, जैसे कि ये देखिए यहाँ पर हो गया ये, इसे अपने बंद कर लेते हैं। ये इसकी सिस्टम है सर। दोस्तों पीछे से यूँ गाड़ी हिलाएगा आपकी, तो इसमें साउंड स्टार्ट होएगा। कोई गेट खोलेगा फिर साउंड स्टार्ट होएगा, ये सिस्टम है। इसे अपने डीएक्टिवेट करने के लिए आपको मैं बताता हूँ। ये बहुत ही अच्छा फीचर्स है जो कंपनी तो डीएक्टिवेट कर देती है, पर अपने कहीं अगर बाहर जाएँ तो इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। एक्टिवेट करते हैं, पहले गाड़ी को अनलॉक करना है, उसके बाद में इग्निशन को पूरा ऑन करना है। ऑन हो गया, हमने इसे बंद किया। इसको 5 टाइम प्रेस करना है, 1 2 3 4 5। 5th टाइम लॉक प्रेस करना है, फिर लॉक का बटन, फिर ये साउंड आएगी। अब आपने देख लेते हैं बाहर जाके। ओके दोस्तों, आपने गाड़ी लॉक कर देते हैं। ये गाड़ी लॉक कर दी है। अब आप देख सकते हैं कि इसमें कहीं से भी सारे नहीं बज रहे हैं, जो अपनों ने अभी डीएक्टिवेट करा है। गाड़ी को धक्का मारने पर भी सारे नहीं बज रहा। टायर पे देखो, हाथ लगाने पर, कुछ भी करने पर सारे नहीं बज रहा है। अब आप अगर कोई भी कंपनी, मारुति मतलब कि मारुति है, अगर आपको यहाँ पर ये कंपनी का ये देती है लॉक, और यहाँ पर ये बटन देती है, तो आप इसे एक्टिवेट कर सकते हैं, एंटी अलार्म को। आप देख सकते हैं इस गाड़ी के अंदर मारुति अपनी चाबी के अंदर एक फंक्शन और देती है। जब अपने लॉक करते हैं तो ये साउंड आता है, अपने साउंड को भी ऑफ कर सकते हैं, जिसके लिए अपने को सबसे पहले गाड़ी के अंदर चारों गेट को बंद रखना है दोस्तों। अपने को जैसे पिछली बार एक ड्राइवर साइड का गेट खुला रखा था, इसमें चारों गेट को बंद रखना है। और यहाँ पर ये इग्निशन ऑन करना है, फिर पूरा बंद। फिर अपने को आप देख सकते हैं इसके अंदर यहाँ पर अलार्म के ऊपर एक लाइट दी हुई है। यहाँ पे लाइट कोई भी नहीं जग रही है। अपने इस बटन को दबा के रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है, ये लाइट जग गई है। अब देखिए दोस्तों, जो गेट है वो लॉक होंगे लेकिन साउंड नहीं आएगी। देखा दोस्तों, गाड़ी के गेट लॉक हो रहे हैं, अनलॉक हो रहे हैं, पर कोई साउंड नहीं आ रही है। अपने को ये साउंड वापस लाने के लिए फिर से इग्निशन को ऑन करना है, बंद करना है। फिर से इसमें देखो ये लाइट जग रही है, अपने को इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। ये देखिए दोस्तों, साउंड आया। उसके बाद में यहाँ पर जो लाइट जग रही थी वो लाइट जगनी बंद हो गई है। उसके बाद देखिए अपने गाड़ी को लॉक करते हैं और ये साउंड आया। ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर ये फंक्शन होता है। बस मारुति कंपनी अपने
ये हिडन फीचर था एक मारुति की चाबी के अंदर, जो अपनों ने इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दिया है। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को दबा लीजिए। ओके दोस्तों, मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए आप सेफ चलिए, हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट लगाइए। जय हिंद, वंदे मातरम।